बड़ौद 11 सितंबर। शासकीय महाविद्यालय की बिल्डिंग पहली ही बारिश में टपकने लगी। पीआईयू को कई बार आवेदन देने के बाद भी नहीं हुई कोई कार्यवाही। आगर जिले के बड़ौद में डग रोड स्थित मेला ग्राउंड में जनहा शासन द्वारा स्वास्थ्य और शिक्षा को लेकर करोड़ों रुपए खर्च किए जा रहे हैं। उसी को लेकर बड़ौद में भी करोड़ों रुपए की लागत से शासकीय महाविद्यालय का निर्माण किया गया, लेकिन ठेकेदार की लापरवाही से पहली ही बारिश के चलते महाविद्यालय के मेन गेट पर लगातार पानी टपक रहा है, जिससे विद्यार्थियों को आने जाने में परेशानी का सामना करना पड़ रहा है व फर्श गीला होने से फिसलने का डर भी बना रहता है। महाविद्यालय प्राचार्य वंदना शर्मा द्वारा बताया गया कि कई बार समस्या को लेकर पीआईयू को आवेदन दिया, उसके बाद भी कोई कार्यवाही नहीं की गई। कल कलेक्टर महोदय से मिलकर इस समस्या से अवगत करवाया गया। कमेटी बिठाकर समस्या का जल्द समाधान किया जाएगा। आगर मालवा से ब्यूरो रिपोर्ट से साबिर शेख।